اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. آج کا جو ہم لیسن دیکھنے جا رہے ہیں مخارج، بہت ہی امپورٹنٹ لیسن ہے یہ والا لیسن، تھرڈ والا لیسن یعنی مخارج کا لیسن اور فورتھ والا صفات، یہ دونوں بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ لیسن ہیں. اس لیے میں نے کہا کہ میں ابھی کسی کی ریسائٹیشن نہیں سنوں گی جب تک میں تھرڈ اینڈ فورتھ لیسن کمپلیٹ نہ کروں، ورنہ یہ ہوتا ہے کہ مخارج کبھی کبھی آ جاتے ہیں سبھی کو، لیکن صفات کی وجہ سے بہت زیادہ ہم ریسائٹیشن سننے میں ٹائم لگاتے ہیں. تو اس سے بیٹر یہ ہے کہ میں فرسٹ آپ کو تھرڈ اینڈ فورتھ لیسن کمپلیٹ کرا دوں، پھر ہمارے پریکٹیکلز شروع ہوں گے انشاءاللہ. اور اس میں بھی میں نے گروپ بنائے ہوئے کہ ہر کلاس میں 10 اسٹوڈنٹس کا پہلے سنوں گی انشاءاللہ، تو وہ آپ کو والنٹیئرس بتا دیں گے کس طرح سے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھتے مخارج. مخارج کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے خارج، خرج یا خروج. تو خرج کا مطلب ہوتا ہے خارج، جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں خارج ورڈ یوز کرتے ہیں. اور میں نے لاسٹ کلاس میں بھی کہی تھی، جو بھی خاص طور سے غلف میں رہ رہے ہیں ان کو زیادہ معلوم ہوگا کہ خروج ہے، دخول لکھا ہوتا ہے گیٹ کے اوپر یا دروازے کے اوپر، تو خروج کا مطلب ہے یہاں سے آپ ایگزٹ ہو جائے. تو خارج ہونا، خروج، یہی سارے روٹ ورڈ جو ہے وہ سب کے سیم ہیں. تو لغوی معنی اس کا ہے نکلنے کی جگہ. اس کا لنگوسٹک میننگ کیا ہے کہ نکلنے کی جگہ جہاں سے، یعنی آف کورس ہم لفظوں کے بارے میں، یعنی الفاظ یا لیٹرس کے بارے میں، حروف کے بارے میں بات کریں تو کوئی جس لیٹر، جو لیٹر کہیں سے نکلتا ہے اسے کہتے ہیں مخارج. اور مخارج جو ہے وہ پلولر ہے، جمع ہے مخرج کے. مخرج کیا ہوتا ہے؟ ایک سنگولر یعنی واحد ہوتا ہے ایک جگہ، لیکن مخارج بہت ساری الگ الگ جگہ ہوں گی. تو لغوی معنی نکلنے کی جگہ، جہاں سے حرف نکلتا ہے اس کو کہتے ہیں مخارج، مخرج. تو اصطلاحی معنی، اس کی اپلائیڈ میننگ کیا ہوگی؟ وہ جگہ جہاں سے حرف نکلتا ہے. آف کورس ہم حرف کے بارے میں ہی دیکھ رہے ہیں، ہم جو تجوید پڑھے وہ الفابیٹس کا پہلے ہم اسٹڈی کریں گے اس کی مخارج کی، تو وہی ہوگا کہ جہاں سے کوئی حرف نکلتا ہے تو اس کو مخارج کہتے ہیں، وہ حروف جہاں سے نکلتے وہ مخارج ہوں گے. تو عام جو مخارج ہیں وہ کتنے ہیں؟ وہ 5 ہیں. کس کس پارٹ سے ہمارے حروف نکلتے ہیں؟ وہ عام 5 ہی ہیں. سب سے پہلے جوف. جوف کیا ہوتا ہے؟ یہ خالی جو منہ کا حصہ ہوتا ہے نا، یہ خالی حصہ سینے تک کا جو خالی حصہ ہوتا ہے وہاں تک، اسے کہتے ہیں جوف. آپ اگر منہ کھولیں گے تو آپ انگلی ڈال کے دیکھیں کہ خالی حصہ کہاں، بیچو بیچ جو خالی حصہ جس میں، تو اسے کہتے ہیں جو. تو منہ کا خالی حصہ جو سینے تک ہوتا ہے. ویسے بھی قرآن میں بھی جوف کے بارے میں آیا ہے کہ سورہ احزاب، یہ کس کی آواز آ رہی پلیز؟ تو سورہ احزاب میں جو آیا ہے کہ کسی آدمی کے سینے میں اللہ تعالیٰ نے دو دل نہیں رکھے، تو وہاں پر جوف ہی لکھا ہوا ہے. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، تو وہاں پر سینے کے لیے آئے. تو جوف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ خالی جگہ، منہ کا جو خالی حصہ ہوتا ہے وہاں سے سینے تک کا جو حصہ ہے اس کو جوف کہیں گے. تو اس جوف سے کچھ لیٹرز نکلیں گے.
फिर हलक, हलक जो थ्रोट कहते हैं हम, तो हलक से कुछ लेटर्स निकलेंगे, ये एक मखरज हो गया, यानी टोटल यहाँ पर हमने दो देखी। फिर उसके बाद लिसान, लिसान किसे कहते हैं, जबान को कहते हैं। जो लोग गल्फ में रह रहे हैं वो कभी बूचर शॉप वगैरह में जाएंगे तो वहाँ पर कभी नोटिस करना कि बोर्ड पे उनके लिखा हुआ रहता है लिसान की इतनी प्राइस है, यानी जबान भी बेचते हैं ना बकरियों की वगैरह, तो लिसान का मतलब होता है जबान। तो जबान से कुछ लेटर्स निकलेंगे, जो बहुत सारे लेटर्स जो है ना वो जबान से ही निकलते हैं। फिर उसके बाद आता है शफतान, शफतानी, शफतानी दो आनी की आवाज़ आ गई, यानी दो हमारे जो होंठ हैं तो उनसे भी कुछ लेटर्स निकलेंगे। और उसके बाद है पांचवा खैशुम, खैशुम ये नाक का जो बांसा जो कहते हैं तो उसे कहते हैं खैशुम, तो उससे भी कुछ लेटर्स निकलेंगे। तो सबसे पहले हम जॉब से निकलने वाले हुरूफ देखते हैं कि वहां से कौन से हुरूफ निकलते हैं। सबसे पहले जॉब का जो मखरज है वो क्या है, मुंह का खाली हिस्सा। देखिए यहाँ पर एरो बनाया हुआ है, तो एरो देखिए किस तरह सीने से आकर मुंह का जो खाली हिस्सा है बाहर तक आ गया है। तो ये जो पार्ट है, खाली जो हिस्सा है जिसमें एयर भरी हुई रहती है, तो वो वाला हिस्सा उसको कहते हैं जॉव। तो इसका मखरज एक ही मखरज है, ये है जॉव। अब जॉव से निकलने वाले जो हुरूफ है वो तीन है, कौन से हैं, तो यहाँ देखिए अलीफ से पहले जबर यानी फतह आ जाए, अलीफ होगा उससे पहले फतह आ जाती है, तो फिर ये उसमें इंक्लूडेड है। कोई भी लेटर होगा उसके ऊपर फतह होगी, जबर होगा और उसके बाद अलिफ आएगा। तो ये एक और कंडीशन है इसकी कि इसके अलिफ के बाद कोई भी लेटर ऐसा ना हो जिसपे सुकून या तशदीद आए, अदरवाइज ये इसमें नहीं आएगा। इसे कहते हैं अलिफ मद, अलिफ मद जो मद खींचते हैं ना हम, दो कांड खींचा जाता है, मद तबाई जिसे कहते हैं नेचुरल मद, तो इसमें दो कांड खींचा जाएगा। इसमें कंडीशन क्या है, अलिफ से पहले फतह आ जाए, जबर आ जाए और अलिफ के बाद कोई भी लेटर ऐसा ना हो जिसमें तशदीद या सुकून आया हुआ हो, तो उसे कहेंगे अलिफ मद। तो ये वाला अलिफ मद जॉब से निकल रहा है। अब कोई भी लेटर हो सकता है, जैसे यहाँ पर हा दिया हुआ है, हा हा, उसको हा सिर्फ झट से हा करके नहीं रुके बल्कि दो काउंट खींचे। अब मैं कहती हूँ दो काउंट खींचे, चार काउंट खींचे, उसका मतलब क्या है, जितना टाइम आपको दो उंगलियां खुलने तक लगता है उतना टाइम आप उसको खींचने में लगाएं, जितना टाइम आपको दो उंगलियां खोलने में लगता है उतना टाइम आप उसको खींचने में लगाए, तो वो होगा दो काउंट। जैसे हा, तो ये हो गया हा, हा करके खींचना है, तो अलिफ से पहले जबर आ गई। फिर उसके बाद वाव साकिन से पहले पेश, वाव साकिन हो और उसके पहले पेश हो यानी दम्मा हो, तो फिर ये भी जॉब से आएगा। इसे कहते हैं वाव मद, वाव मद में भी दो काउंट खींचा जाएगा। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल देखिए नू नू, इसको नू नहीं करे सिर्फ दो काउंट खींचे, नू इस तरह खींचे। और इसकी भी कंडीशन ये है कि वाव साकिना के बाद कोई भी लेटर ऐसा ना हो जिस पे तशदीद या सुकून आता हो, तो इस तरह से अगर आता है तो फिर वो वाव मद में नहीं आएगा। तो ये दूसरा लेटर आ गया आपका, वाव साकिना से पहले दम्मा आ गई, इसको कहते हैं वाव मद, ये सेकेंड हो गया। अब तीसरा जो है वो या साकिना से पहले जेर या कसरा, ये कोई भी आप लेटर ले और या साकिना आ गई, या साकिना से पहले कसरा या जेर आ गई, तो इसको कहते हैं या मद। या मद में भी हम दो काउंट खींचेंगे, तो इसको यहाँ पर लिखा हुआ जो है ही दो काउंट खींच के पढ़ेंगे, जस्ट ही बोलेंगे तो इसका मतलब है सिर्फ कसरे के साथ जेर के साथ आपने पढ़े, लेकिन दो काउंट खींचेंगे तो उसका मतलब है कि ये या मद है।
और इसमें भी यही कंडीशन है कि या साकिना के बाद कोई भी लेटर ऐसा न हो जिस पे तशदीद या सुकून आता हो। तो तीनों में भी अलिफ मद हो, वाव मद हो या मद हो, इसमें कंडीशन ये है कि उसके बाद वाला लेटर जो है उस पे तशदीद या सुकून ना हो। अब अलिफ जो है वो साकिन नहीं होगा, अगर अलिफ साकिन करते हैं तो वो हमजा होगा, अलिफ नहीं होगा। अलिफ हमेशा खाली होता है, उसके ऊपर नीचे कुछ नहीं होता, तो अलिफ खाली होगा, लेकिन वाव मद और या मद साकिन वाले होने जरूरी है। अगर वाव पे कुछ हरकत आती है जैसे फतह दमा कसरा आती है या पे भी कुछ फतह दमा कसरा आती है तो फिर ये उस रूल में नहीं आएगा। इसको हम अलिफ मद को, वाव मद को और या मद को दो काउंट खींचेंगे तो ये आप जॉब से आप देख सकते हैं। जब आप खुद प्रैक्टिस करेंगे, अभी भी मेरे साथ आप करके देखें, इंशाल्लाह इसकी भी हम प्रैक्टिकल जब लेंगे तब उस वक्त प्रैक्टिस होगी, लेकिन अभी म्यूट करके क्लास को आप वहाँ भी जो मैं पढ़ रही हूँ उसको आप भी प्रैक्टिस करके पढ़ें। यहाँ जैसे हा नू ही, तो इस तरह दो जी डॉट खींचे। इसके लिए बहुत इजी याद रखने के लिए, कभी कभी ये होता है जब आप कोई स्टूडेंट ऐसा भी होगा जिसने कभी तजवीद नहीं पढ़ी, उसके लिए डिफिकल्ट होगा कि अच्छा टीचर ने वाव साकिना के पहले दम्मा कहा था, क्या कसरा कहा था, क्या फतह कहा था, वो तो मुझे याद नहीं। तो इस वर्ड को भी याद रखें, अब यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको भी याद रखें शुरुआत में, प्लस आवाज को भी याद रखें। जैसे दम्मे की आवाज कैसी होती है, वाव की तरह होती है। देखिए आप कोई भी दम्मा दे पेश दे तो उसकी आवाज कैसी होगी, वाव की आवाज होगी। नू भी बोलेंगे तो कैसा होगा, ओ की आवाज, ऊ की आवाज, तो वो दम्मे की आवाज होगी। या की जब आवाज निकालेंगे तो कैसी होगी, कसरे की आवाज होगी। ये बोलते हैं बी ती, तो वो कौन सी आवाज होती है, या की आवाज होती है। और जब हम फतेह की आवाज निकालेंगे तो वो अलिफ की तरह आवाज आएगी, ह अ की तरह। तो इस तरह आप आवाज से भी याद रख सकते हैं, प्लस ये वर्ड भी याद रख सकते हैं जो यहाँ पर दिया हुआ है, ये कुरान में भी आया हुआ है। नूही हा नूही हा, अब दोनों हा में फर्क करें, ये ही और ये हा, तो ये दोनों फर्क है इसके अंदर। अब इन हुरूफ को जो अलिफ मद है, वाव मद और या मद जो है, जो हमने देखे जॉब से निकलने वाले जो लेटर्स हैं उसके कुछ टाइटल दिए हुए हैं, इलकाब जो कहते हैं वो दिए हुए हैं। वो क्या है, जौफिया है, मदिया है और हवाइया है। अब ये क्यों दिए हुए हैं, तो सबसे पहले देखिए जौफिया का मतलब क्या होता है कि जॉब से निकलने वाले, जहाँ यानी जॉब से निकल रहे हैं तीनों, इसलिए इसको कहेंगे जौफिया, इसलिए कि इन हुरूफ का मकसद जॉब है। अब हवाइया क्यों कहते हैं इसको, इसलिए कि इन हुरूफ का मखरज हवा पर खत्म होता है। यानी आप जब बोलेंगे जैसे हा बोलेंगे, हा जब बोलेंगे तो वो जो आपका मखरज है वो हवा पे खत्म हो रहा है। इसी तरह इसको मदिया भी कहा जाता है। मदिया क्यों, क्योंकि इसलिए कि इन हुरूफ पर मद होती है, इन हुरूफ पर मद होती है इसलिए इसको मदिया कहते हैं। मद का मतलब क्या होता है, उर्दू में भी हम बोलते हैं उसने बड़ी मेरी मद की है, ने खींच के बोला, तब बहुत ज्यादा ओवर एग्जाजरेट करते, तारीफें करते हैं, बहुत मद की उसने। तो मदिया इसका मतलब है स्ट्रेच करना, खींचना। और ये जो अलिफ मद, वाव मद, या मद है ना, ये नेचुरल मद है, मद तबाई है। आप नए भी जाके भी ऑटोमेटिकली आप खींच नहीं जाएंगे उसको, आप करके भी देखे उसको नेचुरली आपकी आवाज खींचे जाएगी। तो इसलिए इसको ये मत तबई का जो रूल आता है तो ये वही रूल है। ये जो अभी मैंने एक्सप्लेन की वो मेरे अपने प्रेजेंटेशन में भी हम देखते हैं ताकि और आपके लिए इजी हो समझने के लिए।
यहाँ पर देखिए मैंने वो प्रेजेंटेशन में अलग से खास टीचरों के लिए अलग अलग प्रेजेंटेशन बनाए हुए हैं, हर लेसन का अलग अलग है, तो आप वो यूज कर सकते हैं। जब भी आप जॉब पढ़ाए तो सिर्फ जॉब का प्रेजेंटेशन इस्तेमाल करें। वैसे मैंने एक जो प्रेजेंटेशन बनाया हुआ है वो पूरा एक साथ बनाया हुआ है, यानी उसमें ऐसा है कि कंटिन्यूस आपको देखना है, यानी उसमें रिवीजन कुछ नहीं होगा, डायरेक्ट डायरेक्ट आप उसको आगे आगे के रूल्स देख सकते हैं। तो ऐसा भी फुल प्रेजेंटेशन भी मेरा वहाँ पर साइट पे और दूसरे RQ वगैरह पे भी है, तो आप वहाँ पर भी जाके देखें और उसको यूज़ करें। और जब भी स्टडी करेंगे तो ज़रूर उसको भी ओपन करके देखें, ताकि उसमें BRB लिखी हुई है वो भी थोड़ी बहुत समझ में आए। अब यहाँ पर जो मैंने आयमन सुवेद की साइट से कुछ लिया हुआ है उसको थोड़ा मैंने एडिट किया हुआ है एक्चुअली, तो इसमें देखें जो मेन मखरज है, आम मखारिज जो है, उसके बारे में यहाँ पर आया हुआ है कि जौफ, जौफ यानी जो खाली मुंह का हिस्सा है उसको जौफ कहते हैं। तो ये पूरा जो खाली पार्ट सीने तक आएगा, जौफ हो गया एक मखरज। उसके बाद हलक, हलक जो है थ्रोट को कहते हैं, तो यहाँ ये वाला एक मखरज आ गया। उसके बाद तीसरा शफतान, होठों को कहते हैं शफतानी, हाँ शफतान होठों से निकलने वाली, तो होठ एक तीसरा मखरज आ गया। चौथा जो है ये वाला खैशुम ले लें पहले, तो यहाँ पर खैशुम देखे जो नाक का बांसा है वो भी आ गया। और ये जो पांचवी है लिसान, मैंने से जैसे बुक में है वैसे तरतीब से नहीं बताई, लेकिन कुछ भी हो तो वो सारे पांच यही हैं। तो लिसान जो है जबान, जबान से निकलने वाले भी हुरूफ होते हैं, तो ये भी क्लियरली आपको इसमें ये डायग्राम में भी आपको इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से मखारिज का है। तो ये पांच मेन मखारिज हो गए। उसके बाद जो हमने देखे थे जाव से निकलने वाले हुरूफ कितने हैं, तीन हैं। तो पहला अलिफ मद्दा, फिर वाव मद्दा और या मद्दा। अलिफ मद में क्या था, अलिफ से पहले फतह या जबर आई थी, वाव मद्दा में वाव साकिना से पहले दम्मा या पेश आई थी, और या मद्दा में या साकिना से पहले जेर या कसरा आई। तो ये तीनों जो है उसको मदिया, हवाया या जौफिया भी कहते हैं। इसको स्ट्रेच करके पढ़ना होगा, जैसे यहाँ पर मैंने जो एग्जाम्पल दी हुई है, पहली एग्जाम्पल अलिफ मद की, बा बू, ये वाव मद की हो गई, और या मद की बी, तो या साकिना से पहले कसरा आ गई। और कोशिश करें अरबी में भी जो लिखा हुआ है उसको भी पढ़ने की कोशिश करें, ताकि हमारी अरबी भी अच्छी हो जाए, हमें अरबी समझ में आए। तो ये तीनों आप प्रैक्टिस करेंगे घर में भी जाके। और इसमें देखें कि जौफिया का मखरज हमने क्या देखे थे, एक ही मखरज है वो है जौ, खाली मुंह का खाली हिस्सा, एक ही मखरज आ गया जौ। और उससे हुरूफ कितने निकल रहे हैं, तीन हुरूफ निकल रहे हैं, कौन से, अलिफ मद, वाव मद और या मद। तो यहाँ पर मैंने नीचे लिखी भी हूँ कि ये देखे मखरज एक है, हुरूफ तीन है, तो ये भी इस तरह आप रिवाइज करें। तो यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए मैंने दो ही वर्ड्स दिए हुए हैं, दो लिखे हुए हैं, वैसे आप ज़्यादा प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और मेरे ओल्ड वीडियोस में भी मैंने सेम सुनाई हूँ, लेकिन बहरहाल मैंने वही कहा था पहले के और अभी के वीडियोस में फ़र्क होगा, जैसे जैसे हम बढ़ते जाएंगे इंशाल्लाह उसमें जिस तरह प्रैक्टिस करते जाएंगे उस तरह इंशाल्लाह अल्लाह के तौफीक से हम और ज़्यादा इम्प्रूव करते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ता का जो दिया हुआ है अलिफ मद वाव मद या मद के साथ, ता तू ती, फिर जीम का जा जू जी, तो इसको खींच के पढ़ना है। हम क्या करते हैं जब फतह भी आती है ना, अक्सर मैंने पहले भी आपको बताई लेक्चर्स में, फतह जबर आती है ना तो भी हम खींचना शुरू करते हैं, वो गलत है, हम ता करते हैं, हालांकि त होता है वो,
जब जबर के साथ आए ना तो मिस्टेक करते, वरना हमारी मिस्टेक इसमें नहीं होती, वामद यामद में इतनी मिस्टेक्स नहीं होती जितनी जबर के साथ फतेह के साथ होती है। त को हम ता कर देते, वो गलत है। त को त पढ़े, अगर जबर है तो त है वो, अगर अलिफ मद के साथ है, अलिफ से पहले फतह है तो ता हो जाएगा। इसी तरह जीम के साथ है, जा हो जाएगा, एंड सो ऑन। आप हर लेटर से प्रैक्टिस करें। अब ये तो हमने बुक में देखे थे कि ये एक एग्जाम्पल याद रखने, मैंने कहा था जिसको भी डिफिकल्ट लग रहा है कि कैसे याद रखे कि दम्मा जब वाव साकिरा से पहले दम्मा आएगा या फतह आएगी या कसरा आएगा, तो ये वर्ड एक याद रखे नूहीहा, और दूसरा एक वर्ड मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पे लिखा हुआ है वो भी इसी तरह है। देखिए वाव वाव मद आ गई, वाव साकिना से पहले दम्मा आ गई, तो ये क्या हो गया, वाव मद हो गई, इसको दो काउंट खींचेंगे। फिर या मद आई, या साकिना से पहले कसरा आई, तो इसको दो काउंट खींचेंगे। फिर आलिफ मद आई, आलिफ से पहले फतह आ गई, तो इसको दो काउंट खींचेंगे। अब हर एक को इंडिविजुअल दो दो काउंट खींचेंगे। एक मुझे अभी इस पर एक मुझे बात याद आई, मेरे एक स्टूडेंट थी, छोटी स्टूडेंट, तो मुझे कहती है अच्छा मैं एक काम करूँ क्या, कि ये भी दो खींचना है, ये भी दो खींचना है, तीसरा भी दो खींचना है, तो मैं 106 खींचू क्या? तो ऐसा ऐसा नहीं होता, जिसको दो खींचना है उसको दो खींचे। ऐसा नहीं है कि हम मैथ्स कर रहे हैं, एडिशन कर रहे हैं। तो बहरहाल वो मेरे ख्याल से फिफ्थ सिक्स में थी, उसने ये बात कही जस्ट जोकिंग। और यहाँ पर देखिए किस तरह पढ़ना है, उजीना, जाल जब पढ़ेंगे टिप ऑफ द टंग बाहर निकलेगी, इंशाल्लाह मखरज में देखेंगे, उजीना, इस तरह के ना ना खींचे, ओके, जी खींचे, ऊ खींचे, इस तरह हमें इसकी प्रैक्टिस करनी। अब होमवर्क आपके लिए होगा कि ये जो आज हमने अलिफ मद वाव मद या मद पढ़े हैं उसकी एग्जाम्पल आप कुरान से तीन तीन तो भी एटलीस्ट ढूंढ के निकालें। और मैं हमेशा कहती हूँ कि जो रूल्स है ना, जैसे अब मैं ये नहीं कहती हूँ कि ये लिखे, ये मैं कंसिडर भी नहीं करूँगी, वैसे मैं चेक बहुत कम करती हूँ, देखते अगर कोई वॉलेंटियर्स अगर हेल्प करती है आपके चेक करने के लिए। तो इसमें क्या होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको वाव मत का बताना है कि ये मैंने वाव मत की एग्जाम्पल दिए, तो क्या करें, वाव साकिना है ना उसको रेड कलर से लिखें और दम्मे को रेड कलर से लिखें, बाकी सबको ब्लू या जो भी ब्लैक आप यूज कर रहे हैं पेन उससे लिखें। जो आपको रूल दिखाने हैं, जैसे वाव अभी मैंने कहा वाव मत दिखाना है, तो वाव को वाव साकिन के साथ आप रेड कलर यूज करें और दम्मे को रेड, बाकी का ब्लैक या ब्लू यूज करें। तो इस तरह से आप बता सकते हैं कि हमें ये बात समझ में आई कि क्या करना। اصبح بصوتك اسمع الاكوان اقرا كلام الله داوي نفوسنا لنحس في اعماقنا الايمان.